दोस्तों आज मैं कानपुर से लखनऊ एयरपोर्ट आया हूँ। रास्ते में इतना पानी मुझको मिला, इतना पानी मिला कि मैं आप लोगों को क्या बताऊं। देख सकते हैं आप किस कदर बारिश हो रही है। बारिश ने जो है बड़ा खस्ता हाल कर डाला। इस कदर बारिश हुई है कि शायद ही फिर कभी ऐसी बारिश हुई हो। जो आज बारिश का माहौल तो इतना खतरनाक था कि क्या बताया जाए। बारिश ने बड़ा परेशान कर दिया। ये देख सकते हैं माहौल बारिश का इस तरीके से बना हुआ है। हम उसी एयरपोर्ट इंटर कर चुके हैं और मैं अपनी गाड़ी को पार्किंग में लगाने के लिए अपनी गाड़ी पार्क करने के लिए ले जा रहा हूँ पार्किंग में। गाड़ी पार्किंग में मैंने लगा दी है और अभी भी आप देखिए किस कदर बारिश का माहौल बना हुआ है।